This is your class of accounting, and today we have a topic of general. As we have discussed before on the same topic, that what are the formation steps and how we are starting the general. We used to have the five steps in the format: date, particulars, post reference, debit and credit. So let's proceed towards the class. I'm your course instructor, you know me. I'm used to facilitating you in your subjects learning. Online class rules, you are well aware. Now come towards your warm-up activity. Before starting your general, you must know what are the basic questions that we have already discussed in the class. This is the warm-up activity which I would like to discuss over here. We have steps of accounting cycle, which starts from transaction, general ledger, then trial balance, then we have income statement, balance sheet, and then we have general entry for the goods sold on cash. If I talk about sold, जब भी मेरे पास यहाँ sold का word नजर आ रहा है ना, so you must remember sales always credited. Sold goods on cash मतलब हमेशा sales credited होगी. Sold goods on credit again sales credited होगी. Buy cash है, so cash will be debited, and if sold goods on credit then account receivable will be debited. ठीक है? Then we have another two transactions. The purchase goods on cash. Purchase goods on cash means we have purchases debit, cash credit. Purchase goods on credit, purchases debit, account payable credit. These are the general entries which we have discussed already. Now let's proceed towards the today's lecture. This is your lecture of general. The first transaction which I would like to again share with you, where we have started business with cash. Whenever I start the business with cash, so my general entry will be cash debited, and Ali or name of the person is should be credited. यहाँ पे जब भी आप capital लिखेंगे तो capital के साथ जब भी name of the person mention कीजिएगा तो ये name of the person के साथ आपको apostrophe s लगाना ज़रूरी है. Okay? So whenever you are starting the business with cash, you must write it down. Cash should be debited. And Ali's capital will be credited. It means the name of the person, we have to put the apostrophe, then capital will be credited. Agar nature pe bataun, asset when increased it is debited, equity when increased it is credited. We have second general entry over here. Started business with cash and asset. हमने अपना business शुरू किया है, और जब हमने business start किया है तो उस वक्त हमारे पास cash भी हमने business पे invest किया है, और कुछ equipment या machinery, मतलब मैं current asset और fixed asset दोनों को invest कर रही हूँ. Cash मेरा current asset है, equipment मेरा fixed assets है. ठीक है, जब आप दोनों assets business में invest कर रहे हैं तो cash भी debit होगा और आपका fixed asset भी debit होगा. इन दोनों का जो sum है, जैसे हमारे पास cash 1000 है और equipment आपके पास 19000 है, तो जो sum का capital होगा वो 20000 होगा. Clear? Cash debit, equipment debited and sum's capital credited 20000. यानी दोनों debit का जो sum होगा वो आपके पास credit में होगा, because accounting gives you the rule के आपका debit side credit के equal होना चाहिए. So if you want to make equalize your debit and credit side, what we will do, हम debit side में जितनी भी चीजें लिखेंगे, credit में हमेशा उसका total आएगा. अगर credit में आपने बहुत सारी चीजें लिखी हुई हैं, two or three items, तो debit में भी उनका total आएगा. Clear? So your cash and equipment will be debited over here, and then we have sum's capital credit. Again, I put the apostrophe s with the name of the investor. I proceed. We have two ways of purchases right now in the class starting. We have a wrap up activity in which I have discussed with you that whatever I taught you, you must go through it. In my wrap up activity, I have discussed with you the two ways of purchases. First general entry, the first condition is purchase merchandise on cash. It means हमने इस पर goods या commodities, merchandise, कुछ भी stock को कहते हैं, सामान को कहते हैं, कुछ सामान आपने खरीदा पैसों पर, so your purchases will be debit and cash will be credit. क्योंकि जब हम खरीदते हैं तो हमारे पास से cash चला जाता है, आपने purchases by cash करी हैं.
सेकंड में क्या है बेटे, कर्सर को जरूर देखिएगा, परचेज मर्चेंडाइज ऑन क्रेडिट और ऑन अकाउंट, इसका मतलब आपने उधार पे सामान खरीदा है, तो सामान तो आप खरीद चुके हैं, परचेजेस विल बी डेबिटेड, गुड्स विल बी परचेजेस, ठीक है, इट विल बी डेबिटेड एंड बिकॉज इट इज ऑन क्रेडिट ऑन अकाउंट सो योर अकाउंट्स पेबल विल बी क्रेडिटेड, ठीक है. आई प्रोसीड फर्दर. Another journal entry, purchase any asset. अगर मेरे पास लिखा हुआ है purchase machinery on cash, previous transaction में purchase merchandise on cash था, हमारे पास name of the asset given जब नहीं होता तो हम purchases का word use करते हैं. I repeat, purchase merchandise, asset का नाम नहीं दिया हुआ, हमने कुछ सामान खरीदा पैसों पर, it mean purchases debit, cash credit. यहाँ पे आपके पास क्या है, परचेज मर्चेंडाइज ऑन कैश, एसेट का नेम गिवन है, तो जो भी एसेट का नाम होगा वो आप डेबिटेड पे लिखेंगे एंड कैश विल बी योर क्रेडिटेड. क्लियर. देन वी हैव टू वेज ऑफ सेल्स, हमारे पास सेल्स के टू वेज हैं. व्हाट आर दीज टू वेज, सोल मर्चेंडाइज ऑन कैश एंड देन वी हैव सोल मर्चेंडाइज ऑन क्रेडिट. लेट्स टॉक अबाउट द सोल मर्चेंडाइज ऑन कैश. ऑलवेज रिमेंबर, जब भी आपके पास सोल्ड का वर्ड आ रहा है, सेल्स है, रेवेन्यू है, सो रेवेन्यू ऑलवेज क्रेडिटेड, सेल्स हमेशा क्रेडिट साइड पे जाएगी, सेल्स डेबिट नहीं होगी, सेल्स विल नेवर बी योर डेबिटेड, ठीक है. हमने कहा सोल्ड मर्चेंडाइज ऑन कैश, हमने सामान बेचा और हमें पैसे मिले, इट मीन्स कैश विल बी डेबिटेड, सेल्स विल बी क्रेडिटेड. एसेट व्हेन इंक्रीज इट इज डेबिटेड, रेवेन्यू व्हेन इंक्रीज इट इज क्रेडिटेड, ठीक है. सेल्स की नेचर क्या है, रेवेन्यू है, सेल्स जब भी हम सामान बेचते हैं हमें इनकम जनरेट होती है. देन अनदर, सोल्ड मर्चेंडाइज ऑन क्रेडिट और ऑन अकाउंट, हमने सामान बेचा, इसमें इट मीन सोल्ड है तो सेल्स तो हमेशा क्रेडिट पे चली गई, अब उसके दूसरा डेबिट क्या करेंगे, ऑन क्रेडिट और ऑन अकाउंट, इसका मतलब उधार पे बेचा है तो हम वर्ड यूज करेंगे अकाउंट रिसीवेबल, सो अकाउंट रिसीवेबल विल बी डेबिट एंड सेल्स विल बी क्रेडिटेड. क्लियर. यहाँ मैं आप लोगों को दोबारा एक चीज रिवाइज करा दूं कि जब भी हम परचेजेस करते हैं ऑन क्रेडिट तो उसके साथ अकाउंट्स पेबल का वर्ड यूज होता है, और जब भी हम सेल्स करते हैं ऑन क्रेडिट तो अकाउंट रिसीवेबल का यूज होता है. अकाउंट्स पेबल का मतलब पैसे अदा करने हैं, अकाउंट रिसीवेबल का मतलब पैसे अभी आएंगे, ठीक है. आई प्रोसीड फर्दर. वी हैव सोल्ड एसेट्स, अगेन जब इससे पहले हमने सोल्ड मर्चेंडाइज की थी तो कैश डेबिट सेल्स क्रेडिट करी थी. जब आपके पास सोल्ड फर्नीचर ऑन कैश है, इसका मतलब आप बता रहे हैं कि क्या चीज आपने बेच दी, जब एसेट का नाम गिवन है तो हमने क्या किया, ऑन कैश पे सोल्ड किया, तो डेफिनेटली मैं कोई सामान बेचूंगी, मेरे पास से सोल्ड होगा तो मेरे पास उसके रिटर्न में कैश तो आएगा, डन हो गया. सो एसेट व्हेन इंक्रीज इट इज डेबिट. रिटर्न में हमारे पास क्या हो रहा है, हम फर्नीचर को सोल्ड आउट कर रहे हैं, फर्नीचर आपके पास से जा रहा है, सो यू शुड राइट इट डाउन इन द क्रेडिटेड साइड. क्लियर. आई प्रोसीड. अच्छा, वी हैव अनदर ट्रांजैक्शन ओवर हियर, एक्सपेंसेस, पेड एक्सपेंस ऑन कैश. सो व्हेनेवर आई पे एनी एक्सपेंस, सैलरीज, रेंट, एडवर्टाइजिंग, मार्केटिंग, माय यूटिलिटी बिल्स, माय ट्रांसपोर्टेशन, जितने भी मेरे एक्सपेंसेस हैं ना बेटे, सो व्हाटएवर द एक्सपेंसेस व्हिच आई एम डूइंग ऑन माय बिजनेस, वो जितने भी एक्सपेंसेस होंगे ऑलवेज योर एक्सपेंस विल बी डेबिटेड, एक्सपेंस व्हेन इंक्रीज्ड इज डेबिटेड. और जब भी हम कोई खर्चा करते हैं तो उसके रिटर्न में हमारे पास से कैश जाता है, ठीक है, हमारा एसेट रिड्यूस होता है, सो कैश विल बी क्रेडिटेड. क्लियर. नेक्स्ट वी हैव लाइबिलिटी. लाइबिलिटी मीन्स पेड लाइबिलिटी, उधार अदा करना, इसका मतलब है इससे पहले आपने कोई उधार किसी से किया होगा तो अब आप उसको पे ऑफ कर रहे हैं, ठीक है. जैसे कि आपने मुझसे 1,000 रुपए लिए तो जब आप मुझे वापस करने आएंगे तो आप क्या जर्नल एंट्री बनाएंगे, पेड लाइबिलिटी ऑन कैश, अकाउंट पेबल डेबिटेड. लाइबिलिटी की नेचर क्या है, लाइबिलिटी When decreases, it is debited. ठीक है, liability increase कब होती है, जब वो credit में होता है. यहाँ आप मुझे जब अपना उधार वापस करने आएंगे तो इसका मतलब आपकी liability में कमी हो जाएगी. So we you have to write it down, liability when decreases, it is debited. ठीक है, और आपके पास जब आप उधार किसी को pay off करने जाएंगे तो definitely आपका अपना cash कम हो जाएगा. An asset when decreases, it is credited. यहाँ पे liability decrease हो रही है, यहाँ पे आपका cash decrease हो रहा है, ठीक है. Accounts payable debit, cash credit.
We have another journal entry, received income, R-E-C-E. यहाँ मैं एक E लगाना भूल गई हूँ, R-E-C-E-I-V-E-D. Received income, जब आपके पास कोई भी income आएगी, ये received की spelling यहाँ पे सही है. Received income, जब आपने कोई भी income, यानी कुछ आपने कमाया, ठीक है, आपके पास revenue generate हुआ, then आपके पास क्या journal entry बनेगी, आपके पास cash भी आएगा और आपका income भी increase होगा. Revenue when increased, it is credited. Asset when increases, it is debited. Clear? So ये इसको जब आप rule और debit and credit apply करेंगे तो आपको अपनी journal entry ज़्यादा अच्छी समझ में आएगी. Rather than आप इसको rote learning करें कि जब भी receive income होगी cash debit income credit, cash debit income credit, इसको ऐसे रट्टा ना लगाइएगा please. So इस पर rule और debit credit apply करें. कोई भी transaction आती है उसको logically सोचें कि अगर income मेरे पास आ रही है, मुझे 20,000 रुपीज सैलरी मिलेगी, तो मेरे पास कैश आएगा और मेरी इनकम में भी इजाफा होगा, इट मींस मेरा रेवेन्यू भी इंक्रीज होगा. सो यू हैव टू थिंक अबाउट इट. क्लियर? ओके, आई प्रोसीड फर्दर. वी हैव अनदर ट्रांजेक्शंस ओवर हियर, ड्रॉइंग्स. ठीक है, हमने ड्रॉइंग की बात की थी. वी हैव विड्रू कैश फॉर पर्सनल यूज. इट मींस ड्रॉइंग वो पैसे होते हैं जो बिजनेसमैन अपने पर्सनल यूज के लिए यूटिलाइज करता है फ्रॉम द बिजनेस. जिसकी मैंने एग्जाम्पल दी थी कि मुझे अपनी कोई शॉपिंग पे जाना है और मैं बिजनेस में अकाउंटेंट के पास जाके बोलूँ कि मुझे 5,000 रुपीज दे दें, आई हैव टू गो फॉर द शॉपिंग, तो ये गलत है. वी कैन नॉट आस्क मनी फ्रॉम द अकाउंटेंट कि हम अपने पर्सनल यूज के लिए बिजनेस में से पैसे नहीं निकाल सकते. जो हम निकालेंगे उसको हम ड्रॉइंग्स का नाम कहेंगे. ठीक है, विड्रू कैश फॉर पर्सनल यूज. आप पर्सनल यूज के लिए पैसे निकाल रहे हैं, इट मीन दिस इज योर ड्रॉइंग्स. ड्रॉइंग्स डेबिटेड. इसको इस पे जो रूल अप्लाई करते हैं वो एज एन एक्सपेंस रूल अप्लाई कर रहे होते हैं. ड्रॉइंग्स व्हेन इंक्रीज इट इज डेबिटेड और डेफिनेटली उसके रिटर्न में आपके पास कैश क्रेडिट होता है. क्लियर? नाउ दीज आर योर जर्नल एंट्रीज विच आई आस्क यू टू प्रिपेयर फॉर योर क्लास लेक्चर. नाउ वॉट यू हैव टू डू, इन द लास्ट क्लास आई ऑल्सो डिस्कस विद यू द जर्नल एंट्रीज. मैंने आप लोगों के साथ जर्नल एंट्रीज डिस्कस करी थी. हेयर अगेन वी हैव 10 जर्नल एंट्रीज. नंबर वन, वी हैव अली स्टार्टेड बिजनेस विद कैश ₹10,000, बॉट मर्चेंडाइज फ्रॉम मजर ₹50,000, परचेज बुक फॉर कैश ₹500, सोल्ड गुड्स टू सुहेल ₹1,000, पेड मजर ₹13,000, सोल्ड गुड्स टू जैन ₹2,000, पेड सैलरीज टू स्टाफ ₹40,000, बॉट गुड्स फॉर कैश ₹6,000, सोल्ड गुड्स टू सलाम ₹3,400, परचेज मर्चेंडाइज ऑन अकाउंट ₹7,000. ठीक है बेटे, आई प्रोसीड वन बाय वन. दिस इज माई फर्स्ट जर्नल एंट्री, स्टार्टेड बिजनेस विद कैश ₹10,000. नाउ वॉट विल बी द जर्नल एंट्री. मैंने अभी आप लोगों के साथ डिस्कस किया है कि जब भी हम अपना बिजनेस स्टार्ट करेंगे पैसों से, तो बिजनेस का कैश भी इंक्रीज होगा और बिजनेस का कैपिटल भी इंक्रीज होगा, इक्विटी भी इंक्रीज होगी. सो एसेट वेन इंक्रीजेस इट इज डेबिटेड एंड इक्विटी वेन इंक्रीजेस इट इज क्रेडिटेड. ठीक है, यहाँ आपने बिजनेस स्टार्ट किया 10,000 से, आपने इसके पास नरेशन लिखनी है ब्रैकेट के अंदर. ठीक है, ये जो एक लाइन होती है ना चंदा, इस लाइन को हम लोग कहते हैं नरेशन, और इसके नीचे क्लोज करने के लिए वन लाइन लगती है, दिस इज योर नरेशन लाइन. आप लोग उसको क्लोज करें. और प्लस एक मैंने आपकी मिस्टेक्स देखी हैं, एक जर्नल एंट्री लिखने के बाद यहाँ पे लाइन नहीं छोड़ते, इसी के बिल्कुल नीचे से दूसरी जर्नल एंट्री शुरू कर दीजिएगा. क्लियर? मैं दोबारा रिपीट कर रही हूँ, स्टार्टेड बिजनेस विद कैश, हमारे पास बिजनेस का एसेट भी इंक्रीज होगा. एसेट व्हेन इंक्रीज इट इज डेबिटेड एंड इक्विटी व्हेन इंक्रीज इट इज क्रेडिटेड. आप रूल और डेबिट या क्रेडिट अपने पास यहाँ पे चाहें तो जर्नल एंट्री बनाते वक्त क्लिक किया करें एक बॉक्स में, AE increases debited and LCR increases it is credited. तो हमेशा आप रूल अप्लाई करेंगे, आपकी जर्नल एंट्री में कोई मिस्टेक नहीं होगी. देन आपको टू रिकॉर्ड के बाद सेम वही ट्रांजेक्शन कॉपी कर देनी है जो ऑलरेडी हम कर रहे हैं, इसको ब्रैकेट में लिखिएगा एंड नरेशन लाइन जरूर लगाइएगा. ये आपके पास डेबिट एंड क्रेडिट जर्नल एंट्री का फॉर्मेट है, डेट पर्टिकुलर पोस्ट रेफरेंस डेबिट क्रेडिट. ठीक है, सेकेंड, आई हैव बॉट मर्चेंडाइज फ्रॉम मजर. मजर से आपने सामान खरीदा 50,000 का. नाउ यू हैव टू थिंक कि ये आपके पास कैश ट्रांजेक्शन है, ये क्रेडिट ट्रांजेक्शन है. बॉट गुड्स फ्रॉम मजर, नेम ऑफ द पर्सन मेंशन है, ऑन कैश नहीं लिखा हुआ, दैट्स व्हाई आई रिकॉर्ड दिस बॉट गुड्स. और गुड्स में भी गुड्स का नाम नहीं है. अगर यहाँ पे फर्नीचर होता तो मैं फर्नीचर को डेबिट करती, बॉट फर्नीचर होता ना,
bought furniture, तो मैं लिखती furniture debit account payable credit, लेकिन bought goods है, सामान है, अब वो सामान का नाम नहीं है, बस मैंने कुछ सामान खरीदा, अब जब कुछ सामान खरीदा, it mean purchases debit accounts payable credit, clear? Then we have purchase book for cash. आपने book खरीदी 500 rupees की, यहाँ पे asset का नाम given है. तो जब भी आप book खरीदेंगे, book आपके पास आएगी, asset increases, it is debited. और उसके return में आप cash pay करेंगे. So cash आपका क्या होगा? Credited चला जाएगा, क्योंकि asset when decreases, it is credited. दोनों asset हैं. Book भी आपका asset है, cash भी आपका asset है. बुक खरीदने पे आपके पास एक एसेट आ रहा है और एक एसेट जा रहा है, ठीक है. देन आपने यहाँ पे नरेशन लिखनी है टू रिकॉर्ड के साथ, उसको ब्रैकेट में लिखिएगा. यू हैव टू पुट द नरेशन लाइन, ये जहाँ पे मैं कर्सर मूव कर रही हूँ ना बेटा, इसको नरेशन लाइन कहते हैं. द फोर्थ वन सोल गुड्स टू सोहेल रुपीज 10,000, आप सॉरी 1,000, सोहेल को सामान बेचा 1,000 का, ठीक है. यहाँ पे नहीं लिखा हुआ कि बाय कैश है, तो हमने कहा अकाउंट रिसीवेबल, पैसे भी आएंगे. ब्रैकेट में आपने अकाउंट रिसीवेबल के आगे जब भी अकाउंट रिसीवेबल और पेबल लिखेंगे तो उसके आगे नेम ऑफ द पर्सन मेंशन करना जरूरी है, ठीक है. अभी मैंने आपको बताया कि था कि जब भी हम सोल्ड का वर्ड देखते हैं, सो सेल्स ऑलवेज क्रेडिटेड, ठीक है. सेल्स कैन नेवर बी डेबिटेड, इट इज ऑलवेज क्रेडिटेड, ठीक है. तो सेल्स विल बी योर क्रेडिटेड, रेवेन्यू व्हेन इंक्रीजेस इट इज क्रेडिटेड. Then account receivable, this is for from Suhail, तो इसलिए हमने उसके आगे उसको डेबिट में लिखा है, लेकिन नेम ऑफ द पर्सन लिखना बहुत जरूरी है, क्लियर. सो सोल्ड जब भी ऑन क्रेडिट होता है उसके साथ वर्ड यूज होता है अकाउंट रिसीवेबल, और परचेजेस ऑन क्रेडिट जब भी होता है उसके साथ वर्ड यूज होता है अकाउंट पेएबल. सेल्स के साथ अकाउंट रिसीवेबल और परचेजेस के साथ अकाउंट पेएबल, ठीक है. Then we have paid mother rupees 13,000. अभी हमने discuss किया कि हमने mother को पैसे pay किए हैं, इसका मतलब आपने अपनी liability उसको pay off की है. Accounts payable debit cash credit, ठीक है. So liability when decreases it will be your debited. Cash will be your decreasing, it will be your credited. Both the you can say nature of accounts are decreasing. Here liability is decreasing, here your cash is decreasing. हमारे पास पहले उधार बढ़ चुका था, अब आपका जो उधार है वो 13,000 रुपए से कम हो गया. So liability is decreasing here. Clear? Sold goods to Zen. Zen को आपने सामान sold out किया है, by cash नहीं लिखा हुआ. अगेन जर्नल एंट्री क्या बनेगी? अकाउंट रिसीवेबल डेबिट सेल्स क्रेडिट. अकाउंट रिसीवेबल के आगे जैन का नाम लिखना जरूरी है. सो आई मेंशन द नेम, ये भी मैंने आपके साथ रिसेंटली डिस्कस करी है. देन पे सैलरीज टू स्टाफ, आपने अपने स्टाफ को उनकी सैलरीज पे ऑफ करी है. सैलरीज की नेचर क्या है बेटे? एक्सपेंस है. तो जब भी आपका एक्सपेंस इंक्रीज होता है इट विल बी योर डेबिटेड, और क्योंकि आप पेड कर रहे हैं, ठीक है, सैलरी पे ऑफ कर रहे हैं तो ये आपका क्रेडिट हो जाएगा. सैलरीज एक्सपेंस डेबिटेड, और आपके पास से कैश में कमी होगी तो इट विल बी योर क्रेडिटेड. नेचर ऑफ डेबिट क्रेडिट अप्लाई करती हूँ. सैलरीज इज द नेचर एक्सपेंस. Expense when increases, it is debited. Asset when decreases, it is credited. ठीक है? Then you have to write it down the narration and then narration line. This one. Bought goods for cash rupees 6,000. आपने कुछ सामान खरीदा लेकिन cash payment करी है. देखिए मैं cursor move कर रही हूँ. Cash payment करी है. सामान कुछ खरीदा है, सामान का नाम नहीं पता. तो word use करेंगे purchases. ठीक है, एंड देन क्रेडिट होगा आपका कैश. परचेजेस डेबिट, कैश क्रेडिट, क्लियर. देन नरेशन एंड नरेशन लाइन. परचेज मर्चेंडाइज ऑन अकाउंट, सामान कुछ खरीदा, नाम हमें नहीं पता, ठीक है, बट ऑन अकाउंट. परचेजेस के साथ क्या वर्ड यूज होता है? पेबल. परचेजेस भी पी से आता है तो इसके साथ पेबल का वर्ड यूज कीजिएगा. पेबल मतलब पैसे भी आपने अदा करने हैं. सामान खरीद लिया है और अभी शॉपकीपर को पैसे नहीं दिए हैं तो देंगे. वर्ड क्या यूज होगा? परचेजेस डेबिट अकाउंट्स पेएबल क्रेडिट. ठीक है, देन नरेशन एंड नरेशन लाइन. ये ट्रांजैक्शन मैं डिस्कस कर चुकी हूँ अपने लेक्चर में, तो दोबारा आप लोगों को एक्सप्लेन नहीं कर रही हूँ. देन वी हैव जर्नल. जर्नल होम असाइनमेंट. होम असाइनमेंट की काइंडली अपने पास स्क्रीन शॉट ले लीजिएगा, और या फिर दोबारा यूट्यूब पे वीडियो वॉच करिएगा ताकि आपके पास होम असाइनमेंट अच्छे से हो. एंड काइंडली शेयर यू होम असाइनमेंट्स विद मी एज वेल. These are the questions for the home assignment. Paid advertising expense rupees 80. Bought goods on account from Farhan rupees 3,000.
bought goods for cash 7,000, sold goods to Danish on account 3,600. These are just a small journal entries, so that you, after making these journal entries, you will be feel capable enough that you understand the lecture. Clear? Then what you have to do, you have to work for your home assignment, and you all know that you have to submit your home assignment on Google Classrooms. All the videos are available on YouTube. Okay, and you, after doing your home assignment, you should be feel happy. So this is all for today. Nothing difficult at all. Hope so. You understand the lecture very well. And then thank you so much.